छोड़ दो सब परमात्मा पर। जाको राखे साइया मार सके न कोई। जब तुमने सब कुछ नहीं छोड़ा था तब भी वही तुम्हारा रखवाला था। अगर तुम आज सब कुछ छोड़ देते हो तब भी वही तुम्हारा रखवाला रहेगा। फर्क बस इतना पड़ेगा कि जब तुम समर्पित कर दोगे तो तुम्हारी सारी चिंताएं मिट जाएंगी। तुम तो अपनी तरफ से पलक भी मत झपकाओ, न सुरक्षा की फिक्र करो न ही किसी आयोजन की। तुम तो बस वो करो जो वो तुमसे करवा रहा है।